अस्सलाम वालेकुम नारीन, मैं हाँ तोरा होस्ट नसरुल्लाह। तुसा देखने पे सारा यूट्यूब और फेसबुक पेज रिहान शफी 99 और नादरीन असां आजकल एक नवा भी पेज बनाया है नसरुल्लाह 99। इस चैनल को तुसा लाजमी फॉलो करना है और लाइक करना है। इस वक्त असां मौजूद हाँ गोलन खैल और पीछे तुसा देखने पे सामने दा यानी कि 22 व्हीलर गाड़ी खड़ी है। इस 22 व्हीलर गाड़ी ने बारे असां मालूमात गिरे हैं। इस वक्त सारा उस्ताद होना मौजूद हैं, इन्हें को कुछ पूछने की कोशिश करता हूँ। अच्छा अस्सलाम वालेकुम उस्ताद। वालेकुम सलाम। सुनाओ क्या हाल चाल है? खैरियत केरी जाने हो? पक्की शामरदान। पक्की शामरदान ते गड्डी तुसा चलेने हो जाइए नाल बैठे थे? नहीं जी, ड्राइवर आ मैं। अच्छा ड्राइवर है। कितने साल थी है? 25 साल। 25 साल तो ये गाड़ी चलेने आते हो या कोई और ही बदलाई ने? मुख्तलिफ। अच्छा जी हाँ। केरी केरी गाड़ी चलाई ने? डाविलर, डंपर, ट्राला, तकरीबन हर गाड़ी चलाई है जी। अच्छा ट्राले को चलाने वास्ते क्या लाइसेंस चाहिए? HTV। तो लाइसेंस बना हुआ है? जी बना हुआ है। आज तो को ज़्यादातर किस किस्म में यानी कि मुश्किलात आन? मुश्किलात जी ज़्यादातर रास्ते तो पुलिस नहीं ज़्यादा मुश्किलात होनी है, बिला वजह तंग करे ने। उस तो अलावा जी रोड नहीं ज़्यादा होनी है, रोड में हालात बड़े ख़राब हैं जी। जी डाको हो गए, उस तो अलावा पूरा हक साको नहीं देता वे ना। जो सारा हक बढ़ना है जी। तनख्वाह कितनी जॉब देने? 20,000। अच्छा तो ड्यूटी कितनी घंटे होनी है? 24 घंटे। 24 घंटे जी। ते आराम टाइम अपना होना जी। नहीं छुट्टी यानी कि बात कोई छुट्टियां भी महीने में होनी या कौन होनी है छुट्टियां? घर वजन तो लाजमी का टाइम तो चाहिए जी। बिल्कुल छुट्टी होनी है जी। ये नाल ड्राइवर तो मना तो रहना वो छुट्टी कराना है ना जी। जी दो ड्राइवर थे 1 किलोमीटर जी जी ठीक हो गया जी। अच्छा ते कितने वेने हो तो यानी गोल ख्याल चलने हो तो केर पास लगे हो? तकरीबन ऑल पाकिस्तान, ज़्यादातर पंजाब जी। लंबे रूट यानी कराची तक वेने हो? कराची तक वेना जी हाँ। अच्छा कराची वजन ताई यानी कितने ड्याड़े लागे ने? तो तकरीबन सारे 72 3 ड्याड़े लागे ने। 3 ड्याड़े लागे जी हाँ। ते ज़्यादातर केरे इलाके ने पुलिस तो को तंग करनी है? ज़्यादातर जी पंजाब जी। अच्छा किस शहर तो तंग करने? बिला वजह जी इस कागज़ पूरे होने फिर भी चलान करें, कोई ओवरलोडिंग बहाना बढ़ा के तक या कोई ना कोई बहाना बढ़ा के चलान करने का। लेकिन ज़्यादा ड्राइवर ने ये मुश्किलात हैं आखिरन भाई ना सिंध पुलिस को तंग करनी है ज़्यादा भाई। वो भाई बहुत ज़्यादा रिश्वतखोर है। नहीं सिंध पुलिस ना तंग नहीं करें जी। वो 150 ते राजी थी ना जी? 150 तो राजी हो 50 भले 1000 से तक ये 1000 गिने उस तो अलावा कागज़ रख गिने जी। अच्छा जी ठीक जी जी। तोरा लाइसेंस भी बनो है गड्डी ने कागज़ी अगर पूरे होन वत भी तो कुछ चलान करे ना? ओवरलोडिंग ना मसला ना जी। जी जो गड्डी थी वजन ज़्यादा आवे ना इस वजह से ठीक हो जी। ये लंबा तो सफ़र जो करना हो यानी कि गोरन ख्याल तो कराची वजना और 2.5-3 ड्याड़े लग वेने तो लाजमी गल रहे तो मुश्किलात ही बहुत सारी तो गड्डी ख़राब थी वरना ये होगी पीछे तो वो वाकई यानी कि तुम डिपेंड करने हो? वाह जी मालिक के पीछे इतला लेना अगर कोई गड्डी जो ख़राब थी आने था मालिक इतला ले के बाद काम करा के था जी। मिस्त्री तो हर जगह तो मिल वे ना जी। इतने ख़राब थी तो सांपो ना जी हाँ। तो ड्राइवर की ज़िंदगी यानी कि जरी होनी है ना आम बंदे तो मुख्तलिफ नहीं है ना? बिल्कुल मुख्तलिफ यानी कि ना उसको रात ना पता होना ना डी ना पता होना है तो दौड़ना यानी कि बंदा घर तो पता हो रहा है दाना धोना ये बे मेरो खाना ये बाथरूम है तुसा बात है कि हर चीज़ मैनेज करने हो? बाजी होटल तो तकरीबन हर चीज़ मिल नहीं ज़्यादातर अक्सर ड्राइवर हैं बड़ी अच्छी हालत वजह ये तो साना ड्राइवर ना होने वजह तो असा डबल ड्राइवर हो तो बंदा ना हो गया जी। हर होटल तो सहूलत मिल नहीं था को। अच्छा एक और गल है कि ड्राइवर ज़्यादातर नशे से चाड़वे नहीं इसने क्या वजह? ये तालीम नहीं कमी नहीं वजह तो जी, क्योंकि अक्सर ड्राइवर तकरीबन ड्राइवर नशे वाले होने। मेरे को 25 साल हो गए माशाल्लाह नस्वार सिगरेट तो कभी नहीं ऐसा वो ड्राइवर गड्डियां में कुरान पाक चाहिए तेन पढ़ने वते होने नमाज पक्की पढ़ने रोज़े रखे ने लेकिन वो ड्राइवर ही डिठन जेरे के यानी थाने ने तरक्की तुरके वते होने तो उनको जेल ले सूटे तो सूटा तो ये वजह ना जी। तालीम नहीं कमी है और कोई वजह नहीं जी। जी मैं कि शायद कोई टेंशन होनी है ड्राइवर ना कोई टेंशन नहीं होनी जगराता नहीं मारो नहीं कोई जगराता नेशनल जगराता ना कोई मकसद ही को नहीं जी। जी हाँ। कोई और अपना ड्राइवर भाइयों को या कोई आवाम को पैगाम देना चाहें? कोई ख़ास पैगाम असा तो आवाम को ये पैगाम देना चाहता भाई तालीम हासिल करो सब तो अच्छा काम है। ड्राइवरी कोई नहीं पर शौक है लिया ले जी।